हेलो, वेलकम टू माय चैनल इग्नू बीए इंग्लिश। आज मैं सरोजनी नायडू की एक पोयम दमयंती टू नाला इन द आवर ऑफ एक्साइल को बताऊंगी। यह पोयम है नाला और दमयंती की कहानी है। नाला जुए की लत में अपना राज्य हार जाता है और उसे उसी के देश से निकाल दिया जाता है। यह महाभारत की एक कहानी है जहाँ विदर्भ राज्य की राजकुमारी दमयंती का स्वयंवर होता है। उस स्वयंवर में देवतागण भी हिस्सा लेने पहुंचे हैं क्योंकि दमयंती बहुत ही खूबसूरत स्त्री है। पर दमयंती मन में पहले से ही नाला को अपना पति स्वीकार कर लेती है और उसने किंग नाला को स्वयंवर में अपने पति के रूप में चुनती है। तो चलिए इस टेक्स्ट को पढ़ते हैं। Shalt thou be conquered of a human fate? इस लाइन का मीनिंग है दमयंती नाला को दुखी ना होने के लिए मोटिवेट करती है और हिम्मत देती है कि वह जिंदगी के हर उतार चढ़ाव में उसके साथ है। यह बातें वह बहुत ही इमोशंस के साथ कहती है। My liege, my lover, whose imperial head had never bent in sorrow of defeat. दमयंती नाला से कहती है, हे प्रिय, आप तो शाही राजा हैं और राजा थोड़ी सी परेशानी देखकर पराजय नहीं मानते, वो उस चीज के से आगे बढ़ते हैं। Shall thou be vanquished, whose imperial feet have shattered armies and stamped empires dead. आप एक वॉरियर हो जिसके शाही पैर हो, वो कभी हार नहीं सकता। और who shall unking thee, husband of a queen, where thou thy majesty inviolate. आपको राजा के पद से कोई नहीं हटा सकता। आप एक रानी के पति हो तो आप हमेशा राजा ही रहोगे और ये ताज अखंड समय तक आपका ही होगा। नेक्स्ट पैरा है अर्थ ग्लोरीज फ्ली ऑफ ह्यूमन आईज अनसीन अर्थ किंगडम फेड टू अ रिमेंबर्ड ड्रीम बट दाइन हैंडफोर्थ शैल बी अ पावर सुप्रीम। दमयंती नाला को कहती है धरती की महत्ता और राज की इम्पोर्टेंस एक दिन मुरझा जाएगी पर आपका गौरव हमेशा हमेशा रहेगा। Dazzling command and reach dominion, the winds thy hurdles and thy vessels all, the silver-belted planets and the sun, wherever the radiance of thy coming fall, shall down for thee her saffron foot cloths spread. दमयंती नाला को मोटिवेट करती है कि एक दिन ऐसा आएगा जब अधिराज्य में आपका आदेश चलेगा और इतनी चकाचौंध भरी दुनिया होगी, आपको पूरे प्लैनेट्स में राज होगा। सभी आपकी आज्ञा का पालन करेंगे। जहां आपके कदम पड़ने वाले होंगे उस जगह केसर की तरह चमकीली कालीन बिछेगी। Now, the next stanza. Sunset her purple canopies and red in serried splendor, and the night unfold her velvet darkness wrought with starry gold, for kingly raiment soft as signet down. सूर्य अपने अस्त होने के बाद आपके लिए लाल और पर्पल रंग के आशियाना बना देगा जहां आपके रात के सोने के कपड़े ऐसे बनाए जाएंगे जो मखमली मुलायम कपड़े चमकते सोने की धागों से बने हों। My hair shall braid thy temples like a crown of sapphires, and my kiss upon thy brows like sitar music lull thee to repose, till the sun yield thee homage of his light. दमयंती कहती है मेरे बालों की चोटी की तरह तुम्हारे पास हीरे के क्राउन होंगे। क्राउन मीन्स मुकुट। और जब मैं आपके चेहरे को चूमूंगी और मेरे हेयर आपके फेस पर पड़ेंगे तो वह बिल्कुल क्राउन की तरह लगेंगे। मेरा करीब होना आपको सुकून देगा जैसे किसी म्यूजिक लवर को सितार की धुन अच्छी लगती है और अगली सुबह जब आप उठोगे तो सन आपको घर में अपनी रोशनी से भर देगा। O King, thy kingdom, who from thee can wrest what falsehood dare uncrown thee from this breast? O God-born lover, whom my love doth gird and armor with impregnable delight of hope triumphant, keen flame carven shroud. मेरे प्रिय, आपसे कोई भी इंसान आपका राज्य नहीं छीन सकता। यहाँ इस पोयम में दमयंती कहना चाहती है वह किसी भी हाल में अपने पति नाला के साथ है। वह किंगडम
के साथ साथ अपने लव को भी शो करती है कि नाला से ना तो कोई उसका राज्य छीन सकता है और ना ही कोई दमयंती को उससे दूर कर सकता है। और वह कहती है, मेरा प्यार आपको हर मुसीबत से प्रोटेक्ट करेगा, एक कवच बनकर रहेगा और आप हमेशा विजयी होंगे और आप हमेशा एक राजा ही होंगे। तो इस पोयम को मैंने डिफ़ाइन कर दिया है और अगर आप चाहो तो इसकी समरी भी पढ़ सकते हो। तो इस पोयम की समरी है, द पोयम इज़ टेकन फ्रॉम द महाभारत। इट इज़ बेस्ड ऑन द स्टोरी ऑफ नाला and Damayanti. She is the princess of Vidarbha and she chooses King Nala as her husband at her Swamvaram. After their marriage, they faced many problems because King Nala loses his kingdom in gambling and they are exiled into a forest. But Damayanti motivates her husband and gives her positive strength in their struggling times of life. She speaks all these words with deep emotions. You are my liege, you are my lover, and a true king, you cannot fade away. You are a warrior, and you never be get away from the post of the king because you are already a husband of a princess, and you always will be. And crown in future is inviolate, only yours. In this poem, she expresses her feeling in two ways. She uses kingdom in a different sense because you have my love and care. My love protects you and arms with the sword of hope that is always victorious. So the poem ends. I hope you all like the poem. So please like, share and subscribe my channel. Thank you.